कौन सी गाड़ी निकलती है? हाँ, जाना है अंदर गाड़ी के अंदर। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. यही है ना, मतलब गाड़ी तो यही रहेगी। गाड़ी अपने सिद्धू भाई ने गाड़ी लिया अपना। अरे बताए नहीं कौन सी गाड़ी है? अल्टो है ना, अल्टो K10। अल्टो K10 कटारिया का अल्टो K10 है गाड़ी, देख सकते हैं। तो विजय भाई कुछ बोलना चाहोगे आप? गाड़ी लिया है नया। गाड़ी मस्त है, गाड़ी तो मस्त है, मैं देखा गाड़ी। We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. सिद्धू भाई फीलिंग कैसी है आपकी? ठीक है, तो इतना टाइम क्यों लग रहा है? आंटी कैसा लग रहा है आपको? हाँ? तो इतना टाइम क्यों लग रहा है? टाइम देख रहे हो ज़्यादा हो गया है। होता है पेपर रेडी हो रहा है बस। अच्छा, जल्दी हम गाड़ी लेके निकलेंगे। चलो फिर ठीक है। सब आ चुका है, सामान वामान आ चुका है। टेंशन में क्यों लग रहे हो आप? टेंशन में क्यों लग रहे हो? We'll go through the wastelands. क्या देख रहे हो इसमें? अच्छा विंड नहीं है वो कैट नहीं है, वो मैकविल बोले तो मैकविल है, वो मैकविल से वो हाँ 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 वो व्हील कैप उसको लगेगा जो तेरा वाला है। वो भी लग रहा है ना? वो लगा दिया ना, लगा रहा है। मैं बोला ना पता है अपने को चिपका के दे रहा है। सही बात है। देखो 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 And on we'll go. सिद्धू भाई का सडनली प्लेन चेंज हो गया। अपनी नई गाड़ी बेच के पुरानी। पैसे हाय राम, सच में मिल गया। सब कितने कंजूस हैं यहाँ पे। ब्राह्मण को इतना ही दिया जाता है। 1 रुपया डालते थे, अभी तो 50 रुपया डाले बेटा, बढ़ गया 49 ब्राह्मण को ये दिया जाता है, खैरी ब्राह्मण। अंदर से खुद चाबी लोगे ना? नहीं पता होगा बंदे को, क्या करेगा? बोलो भाई, बंद हो गया था अकेले ही। गणपति सिलेक्शन हो गया। क्या क्या लिए? एक गणपति जी और एक गणपति लिए और फ्रेशनर। क्योंकि गाड़ी में बैठने के लिए आदमी हाँ। जब बैठेगा तो उसे अच्छी खुशबू आनी चाहिए। Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways. चलना, मैं आता हूँ।
कौन सी गाड़ी चाहिए? इसमें से कौन सी गाड़ी चाहिए? ये ब्रेजा। अब तो विजय भाई लेना पड़ेगा आपको। ब्रेजा बुक करना पड़ेगा इसके लिए। लड्डू के लिए ब्रेजा चाहिए भाई। अब बोलो। रेडी फॉर ऑपरेशन चले। Now we are ready for what? Ready for flight. टेक ऑफ। टेस्ट ड्राइव। पहले इनको टेस्ट ड्राइव दे दो। और टेस्ट तक मिलेगा कि नहीं मिलेगा पता नहीं। See the horizon. वही सर वैरायटी कौन सा लेना? चलो ठीक है। वो देखो इसको बांट दिए ना। देखिए वैरायटी। वही गाड़ी से चलाना है गाड़ी। वही चाबी से। Thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. नींबू की खुशबू आने लग गई। अभी नेक्स्ट टाइम विजय भाई का ब्लॉग बनेगा जिससे विजय भाई ब्रेजा लेने वाले हैं। ब्रेजा। हाँ झिंको भाई। यार इधर है ना वो। अभी सीधा ढाबे पे इधर बकरा वगैरह मंगा हुआ। सिद्धू भाई को बोलना पड़ेगा। क्या है सिद्धू? क्या बोलना चाहते हो? कुछ बोलना चाहते हो बोलो। बोल। कस्सी कस्सी मंगा कस्सी बकरा। बनता कि नहीं? कौन से लड़का हाँ बोल रहे हो? ये देख खुश है एकदम। लड़के को चाहिए बकरा। विजय भाई लड़का कुछ मांग रहा है आपका। खुश है देखो। ब्रेजा चाहिए। क्या मांग रहा है वो? बकरा ढाबे में चलो बोलते। चलो एक और कार आ रही है। रिटर्न इधर इधर। विजय भाई सीरियस ले लिए हैं। बाबू के बाद को सीरियस ले लिया गया है। ब्रेजा ब्रेजा। नेक्स्ट बुकिंग दिस कार on 2025 2025 सिटी ब्राउन 305। ये कौन सी मॉडल है? कौन सी मॉडल है? तो फाइनली सिद्धू भाई की गाड़ी ले ली गई है। आयुष खुश तो है ना? बहुत ज्यादा। खुश तो बहुत हो गए तू। तो ढाबे पे ना ढाबा बोला मसाट वाला। मसाट वाले ढाबे पे जाने वाले हम लोग। यो यो कर दे यो यो। यो यो।
शरबत कौन सा वाला? कोई भी नहीं मतलब कैन में आता है कि ग्लास में आता है, कौन सा?